तो फिर जैसा कि देखे दोस्तों, हम लोग यहाँ पे मोटर इसका ख़राब है, तो मतलब आवाज़ आ रहा है इसमें से, मोटर का ही आवाज़ आ रहा है। तो यहाँ पे कैसा बिलेट का लोड पड़ रहा है, तो लोड पे दोस्तों ये गड़गड़ गड़गड़ आवाज़ कर रहा है, काफ़ी ज़्यादा साउंड है इसका। तो यहाँ पे हमें मोटर चेंज करना पड़ेगा, तो इसका मोटर मैं ऑर्डर कर रहा हूँ। दोस्तों ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक ज़रूर करो। जय हिंद।